Hello friends, welcome to our new YouTube channel Way to Gnan. Today we are going to discuss the question paper of Group D Railway Recruitment, which consists of totally 100 questions, out of which we are going to discuss the first 10 questions. दोस्तों आइए आज हम देखते हैं ग्रुप डी पोस्ट के लिए जो पिछले साल एग्ज़ाम कंडक्ट किया गया था उसके अंदर से 100 क्वेश्चंस में से 10 क्वेश्चंस आज हम करेंगे दोस्तों। आइए चलते हैं हम पहले क्वेश्चन की तरफ। लेट्स मूव ऑन टू फर्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स। द फर्स्ट क्वेश्चन इज ब्लड प्रेशर इज मेजर्ड विद ऑप्शंस आर थर्मोमीटर, बैरोमीटर, स्पिग्मोमैनोमीटर, लैक्टोमीटर। दोस्तों जो ब्लड प्रेशर है इसको मेजर करने के लिए जो यंत्र का इस्तेमाल किया जाता है उस यंत्र को क्या कहते हैं, ये हमारा प्रश्न है दोस्तों। इसका अगर हमें आंसर तक पहुंचना है तो हम एलिमिनेशन मेथड से भी जा सकते हैं, या फिर अगर डायरेक्टली अगर हमको आंसर पता है तो ऑप्शन भी टिक कर सकते हैं। तो देखते हैं हम सारे ऑप्शंस की तरफ एक एक बार देखते हैं कि एक्सप्लेनेशन उनका क्या होगा। फर्स्ट ऑप्शन थर्मोमीटर। थर्मो यानी हीट दोस्तों, थर्मो का मतलब हिंदी में रहता है हीट, और मीटर यानी जो मेजर करता है डिवाइस। तो यही से हमें पता चलता है कि जो डिवाइस या जो कोई भी यंत्र हीट को मेजर करता है उसको हम कहते हैं थर्मोमीटर। ये तो आंसर नहीं होगा क्योंकि ये ब्लड प्रेशर मेजर नहीं कर सकेगा। जो बैरोमीटर लिखा हुआ है दोस्तों ऑप्शन बी के अंदर, यहाँ पे जो बैरो रिप्रेजेंट करता है वो प्रेशर को रिप्रेजेंट करता है, यानी कि जो हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर रहता है उसको मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट लगता है उसे हम कहते हैं बैरोमीटर दोस्तों। सो यह भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। हम चौथे ऑप्शन की तरफ देखते हैं दोस्तों अभी, जो है लैक्टोमीटर। आप सभी ने देखा होगा बहुत सारे चॉकलेट्स वगैरह में लैक्टो किंग ऐसा आप सभी ने सुना होगा। उसमें एड्स में अगर आप देखेंगे तो दूध का बना हुआ चॉकलेट ऐसा कुछ दिखाई पड़ेगा। ये जो लैक्टो बेसिकली है दोस्तों, इसको हम मिल्क यानी कि जो दूध है उसको डिनोट करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं, और जो मीटर यहाँ पे दिया है वो यंत्र के लिए रहता है। सो जो क्वालिटी ऑफ मिल्क को असेस करता है, जो इंस्ट्रूमेंट क्वालिटी ऑफ मिल्क को असेस करता है उस इंस्ट्रूमेंट को हम कहते हैं लैक्टोमीटर दोस्तों। सो यह भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। सो बचा सिर्फ ऑप्शन नंबर सी जो है स्पिग्मोमैनोमीटर। दोस्तों अगर आप कभी डॉक्टर के पास गए हो तो अगर आपका ब्लड प्रेशर चेक करना हो तो आप देखे होंगे कि अगर आपके जो आम रहेगा उसको ये पट्टी बांध कर उन लोगों ने मेजर किया होगा। सो वही जो डिवाइस है दोस्तों उसी को हम कहते हैं स्पिग्मोमैनोमीटर। मैं आशा करता हूँ कि ये आपको क्लियर हो चुका होगा। मैं एक और बात आपको बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि कई सारे क्वेश्चंस इसमें ऐसे भी रहेंगे जिसके अंदर एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, जो कि सिर्फ फैक्ट्स के आधार के ऊपर हमें क्वेश्चन दिया जाएगा। सम क्वेश्चंस विल बी बेस्ड प्योरली एंटायरली ऑन द फैक्ट्स। सो इफ वी आर knowing the facts then we can easily answer those questions. So one of those questions is of the next type. अगर हम देखें अपने नेक्स्ट स्लाइड के अंदर, यहाँ पे दिया गया है which of the following non-alcoholic beverages is known as the queen beverages, और ऑप्शन दिया गया है कॉफ़ी, टी, कोकोआ, कोला। देखो दोस्तों ये एक स्टैटिक वाला पार्ट में से आता है कि किस और नाम से भी पुकारा जा सकता है, और इसमें से सही जवाब रहेगा टी दोस्तों। जी हाँ, टी। जो टी है ये एक ऐसा बिवरेज है, नॉन अल्कोहलिक बिवरेज, जिसे क्वीन बिवरेज भी कहा जा सकता है। इसी तरह के और अगर क्वेश्चंस हम देखें तो फ्रूट्स में से किंग ऑफ फ्रूट्स किसे कहा जाता है, ऐसे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। आप सभी को पता है अभी समर चल रहा है, वैसे जो हमारा मैंगो है उसको किंग ऑफ फ्रूट्स मानते हैं हम। ऐसे जो अलग स्पेसिफिक नाम रहते हैं वैसे वाले क्वेश्चंस भी अक्सर पूछ लिया जाता है ग्रुप डी पोस्ट के लिए। सो इसके बारे में भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा दोस्तों। चलते हैं हम अपनी नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ इब्राहिम रहमतुल्लाह कप इज़ एसोसिएटेड विथ विच स्पोर्ट।
दोस्तों अक्सर ये देखा गया है कि अगर स्पोर्ट्स के रिलेटेड क्वेश्चन उन्हें पूछना है तो किसी एक कप का नाम देके वो किस स्पोर्ट के साथ एसोसिएटेड है ये पूछा जाता है, या फिर जो कोई भी खिलाड़ी का नाम देके वो कौन सा स्पोर्ट के साथ एसोसिएटेड है ऐसा भी दिया जा सकता है। दोस्तों अभी रिसेंटली हमारा विमेन क्रिकेट वर्ल्ड कप टीम जो था वो भी बहुत सारे न्यूज़ में था। किसी एक खिलाड़ी का नाम फॉर एग्जांपल लेते हैं मिताली राज इज़ एसोसिएटेड विथ विच स्पोर्ट, और 4 ऑप्शन दे दिया जा सकता है। तो अगर आप उस खेल के बारे में जानते हैं, उस महिला खिलाड़ी के बारे में जानते हैं, तो डायरेक्टली आप सही ऑप्शन की तरफ जा सकते हैं दोस्तों। तो ये भी उस साल का जो क्वेश्चन पेपर था उसके अंदर इब्राहिम रहमतुल्लाह कप बहुत ही फेमस कप था दोस्तों, और ये जो कप था एसोसिएटेड था अपना गेम बैडमिंटन के लिए। सो द करेक्ट ऑप्शन जो है इब्राहिम रहमतुल्लाह कप इज़ एसोसिएटेड विद बैडमिंटन। दोस्तों चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है दोस्तों, ये हर कोई इसे सही जवाब देगा मैं आशा करता हूँ। डिफॉरेस्टेशन यानी कि पेड़ जो बहुत सारी मात्रा में काट दिया जाता है, चाहे वो डैम के लिए हो, चाहे वो रोड कंस्ट्रक्शन के लिए हो, इससे क्या क्या हो सकता है, हानिकारक इफेक्ट्स जो हो सकते हैं क्या क्या है ये पूछा गया है। डिफॉरेस्टेशन रिजल्ट्स इन विच ऑफ द फॉलोइंग। पहला ऑप्शन है ड्रॉट, सेकेंड ऑप्शन इज फ्लड, थर्ड ऑप्शन है सॉइल इरोजन, और फोर्थ ऑप्शन है ऊपर के सभी यानी ऑल ऑफ द अबाव। अब सभी को पता है समर में जो है बहुत कम पानी का मात्रा कम रहता है, हमारे जो वेल्स रहते हैं, तालाब रहते हैं सभी के अंदर। बेसिकली दोस्तों अगर पेड़ का संख्या उस रीजन में बहुत सारे कम हैं तो इससे सूखा का अवस्था पड़ जाता है, सभी को पता ही है। पीने के लिए पानी नहीं रहता है, हमारे कल्टीवेशन के लिए भी पानी नहीं रहता है, तो इसको हम इंग्लिश में कहते हैं ड्रॉट। सो डेफिनेटली ये करेक्ट रहेगा कि डिफॉरेस्टेशन अगर हम करते हैं तो ड्रॉट आएगा, सूखा पड़ जाएगा। फ्लड का भी, फ्लड यानी बाढ़, अगर हम बहुत सारे पेड़ नहीं हैं और समुद्र के किनारे अगर बहुत सारा पानी का स्तर अगर ऊपर बढ़ जाता है तो फ्लड का जो आने का संभावना है वो भी बढ़ जाता है अगर डिफॉरेस्टेशन है उस रीजन के अंदर, तो ये भी सही ऑप्शन रहेगा। सॉइल इरोजन दोस्तों ये होता है कि हमारा जो ऊपर का सॉइल का लेयर रहता है वो बेसिकली हमारे जो पेड़ पौधे हम लगाते हैं उसके जो रूट्स रहते हैं वो उस रीजन को होल्ड करता है अपने रूट्स के द्वारा। अगर हमारे पास पेड़ ही नहीं रहेंगे तो ऊपर का सॉइल जो रहेगा वो होल्ड हो नहीं पाएगा और वो ईजीली क्या हो जाएगा, इरोड हो जाएगा दोस्तों। तो इसे हम सॉइल इरोजन कहते हैं। तो हाँ, डिफॉरेस्टेशन अगर हम करते हैं तो सॉइल इरोजन होना तय है। तो अगर ये तीनों ऑप्शन सही है तो हमारा अल्टीमेट ऑप्शन क्या रहेगा दोस्तों, इट विल बी ऑल ऑफ द अबव, यानी जो ऊपर के सारे हैं वो सभी सही जवाब है। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा 5वां क्वेश्चन है दोस्तों बोन डिफॉर्मिटीज़। बोन डिफॉर्मिटीज़ यानी जो भी हमारे बोन के अंदर बहुत सारे हम ये देख सकते हैं कि मतलब डिफॉर्मिटीज़ या ना, डिफॉर्मिटीज़ मतलब बोन डिफॉर्मिटीज़ यानी हिंदी में हम कह सकते हैं हड्डी विरूपण, यानी जो भी विरूपण हो सकता है वो किसके कारण हो सकता है ये पूछा गया है। वो फॉस्फोरस के रिगार्डिंग है या फिर पोटेशियम के रिगार्डिंग या फैटी एसिड्स के या फिर फ्लोरीन। दोस्तों हम अभी देख रहे हैं कि बहुत सारे न्यूज़ में भी हम देखते हैं कि जो वेल के अंदर जो पानी रहता है, जो हम पानी पीने का पानी लेते हैं उसके अंदर फ्लोरीन की मात्रा जो है बहुत अधिकतर पाया गया है, ये हम देख रहे हैं न्यूज़ के अंदर। अगर ये पानी हम पी लेते हैं या फिर हम जो फर्टिलाइज़र्स यूज़ करते हैं अपने खेतों के अंदर उसके अंदर भी फ्लोरीन का कंटेंट बहुत ज़्यादा होता है। अगर वो जो हम प्लांट्स के ऊपर मतलब छिड़कते हैं, अगर वो बारिश आए उस रीजन में और वो जो फॉस्फोरस वाला जो केमिकल रहता है वो हमारे तालाबों में, हमारे जो भी पानी का ज़रिया रहता है उसके अंदर अगर वो घुल मिल जाए और वही पानी अगर हम यूज़ करें तो भी ये फ्लोरीन हमारे बॉडी के अंदर जा सकता है। तो अगर ये फ्लोरीन ज़्यादा मात्रा में गया तो इसके कारण हमारे बॉडी के अंदर बोन डिफॉर्मिटीज़ हो सकते हैं दोस्तों। सो इसका सही जवाब क्या रहेगा, इसका सही जवाब रहेगा फ्लोरीन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। फुल फॉर्म ऑफ IOC इज।
दोस्तों हम सभी जानते हैं कि जो पेट्रोल डीजल वगैरह हमें मिलता है, जो सप्लाई होता है, उसके लिए कई सारे कंपनी संगठित किए जा चुके हैं पहले से ही। जो भी पेट्रोलियम रहता है उसको सप्लाई विभिन्न क्षेत्रों में, जगहों में जो सप्लाई करता है, वो कंपनियों में से एक कंपनी है IOC। इसका फुल फॉर्म पूछा गया है दोस्तों। ये बहुत ही इजी सवाल कह सकते हैं हम। इसका फुल फॉर्म रहेगा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। अगर और सारे दूसरे कंपनीज़ के अगर हम बात करें तो इसी के लिस्ट में आ सकता है BPCL, जिसका फुल फॉर्म रहेगा भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड। सो इसका सही जवाब रहेगा दोस्तों इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन। सो लेट्स मूव ऑन टू नेक्स्ट क्वेश्चन। What is the general direction of cyclones formed in the Bay of Bengal? जो साइक्लोन बे ऑफ बंगाल में हम देखते हैं उसका जो दिशा है वो दिशा पूछा गया है दोस्तों। और ऑप्शंस दो दिए जा चुके हैं, वह इस तरह है: ईस्ट टू वेस्ट, वेस्ट टू ईस्ट, वेस्ट टू साउथ, नॉर्थ टू साउथ। साइक्लोन को हम हिंदी में कह सकते हैं चक्रवात। ये चक्रवात अगर बे ऑफ बंगाल में अगर हम देखते हैं तो उसका दिशा क्या है, ये पूछा गया है दोस्तों। अगर आप सभी ने मैप देखा होगा तो हमारा बे ऑफ बंगाल जो है वो ईस्ट की तरफ पड़ता है और हमारा अरेबियन सी जो है वेस्ट की तरफ पड़ता है। इसी से हम एक अनुमान लगा सकते हैं जो भी साइक्लोन्स रहेंगे वो ईस्ट टू वेस्ट की तरफ आ सकते हैं, ऐसा हम कह सकते हैं दोस्तों। सो इसका सही जवाब जो रहेगा वो है पहला ऑप्शन, जो कि ईस्ट टू वेस्ट है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ पैरासाइटिक प्लांट? और ऑप्शंस दिए जा चुके हैं: मर्चेंटिया, केल्प, मशरूम, पेट्रिस। इसमें से जो सही जवाब है वो पूछा गया है दोस्तों। पैरासाइटिक का मतलब हिंदी में अगर हम सही तरीके से बता पाए तो वो रहेगा परजीवी। परजीवी से ही हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि ये जो पैरासाइटिक रहते हैं ये दे रिसाइड ऑन अदर ऑर्गेनिजम्स, और उसके अंदर जो न्यूट्रिएंट्स रहेंगे उस ऑर्गेनिजम्स के अंदर वो सब कुछ ये यूटिलाइज करके सर्वाइव करेंगे दोस्तों। तो इसे हम कहते हैं पैरासाइटिक प्लांट। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन ऐसा है कि जो दूसरों पर निर्भर रहने वाला रहेगा, तो उसको हमें टिक करना है। आप सभी ने ये देखा भी रहेगा कि हम खाने में भी इसको इस्तेमाल करते हैं। कई सारे पुलाव अगर आप खा चुके हैं, वेज पुलाव में भी ये यूज़ किया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे स्लाइड के अंदर। इसका सही जवाब रहेगा मशरूम दोस्तों, एक पैरासाइटिक प्लांट है। अगला सवाल बहुत ही इजी सवाल है। विच ऑफ द फॉलोइंग इज रिलीज्ड ड्यूरिंग फोटोसिंथेसिस? सभी को पता है कि फोटोसिंथेसिस प्लांट्स करते हैं, और जो फोटोसिंथेसिस है इस प्रोसेस को होने के लिए बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स लगते हैं प्लांट को। वो इंग्रेडिएंट्स में पहला है सूरज की रोशनी जो है लाइट, और कार्बन डाइऑक्साइड भी इसको ज़रूरी है, और इसका खुद को वो जो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस करने के लिए क्षमता चाहिए, जो एनर्जी चाहिए वो भी इसको लगता है। और ये सभी फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होने के लिए एक इम्पॉर्टेंट पिगमेंट भी लगता है दोस्तों, जो प्लांट्स के अंदर पाया जा चुका है। ग्रीन कलर का पिगमेंट रहता है, उसको हम कहते हैं क्लोरोफिल। ये सब कुछ ही प्लांट को ज़रूरी है ताकि वो अपना खाना बना सके फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के द्वारा। इस खाना बनाने के जो प्रक्रिया है इसके अंदर एक बाई प्रोडक्ट मिलता है हम सभी को। वो बाई प्रोडक्ट है दोस्तों ऑक्सीजन गैस। जी हाँ, जो बाई प्रोडक्ट रहता है उसे हम ऑक्सीजन गैस कहते हैं। वो जो ऑक्सीजन मिलता है उसी के कारण हम सभी अभी एग्जिस्ट करते हैं इस दुनिया के अंदर। इसीलिए अफॉरेस्टेशन को बहुत सारा बढ़ावा मिलता है सरकार की तरफ से। सो द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन वुड बी ऑक्सीजन। 10वां क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। विच वन अमॉन्ग द फॉलोइंग रिवर्स फ्लोज थ्रू द रिफ्ट वैली? ऑप्शंस गिवन आर महानदी, कृष्णा, तुंगभद्रा एंड तापी। फ्रेंड्स, everyone might be knowing the meaning of rift valley. रिफ्ट वैली बेसिकली इज दोस्तों जो भी रिवर रहता है अगर दो बड़े पहाड़ों के अंदर से गुजरता है,
एक चैनल के थ्रू एक मतलब एक कह सकते हैं कि एक अगर दो बड़े माउंटेन रेंजेस के बीच में से अगर कोई नदी गुजरती है तो उसे हम रिफ्ट वैली कहते हैं दोस्तों। अगर हम ऑप्शन को गौर से देखें और अगर आपको मेजर रिवर्स ऑफ इंडिया पता है तो आप इजीली इसका आंसर दे पाएंगे। इसका सही जवाब रहेगा तापी। तापी रिवर फ्लोज थ्रू द रिफ्ट वैली दोस्तों। सो अभी हमने 10 क्वेश्चंस कवर कर चुके हैं इस वीडियो के अंदर दोस्तों। अभी जो बचे क्वेश्चंस रहेंगे हम अपने अगली वीडियोस में ज़रूर लाएंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक यू।